हेलो दोस्तों। आज हम देख रहे हैं ऑडासिटी। ऑडासिटी एक सॉफ्टवेयर है जो कि साउंड इफ़ेक्ट्स को हमारे सही करता है और बैकग्राउंड में जो कई बार वॉइस और नॉइज़ हम देखते हैं तो उसको हटाने के लिए हम ऑडासिटी को यूज़ करते हैं और डिफरेंट टाइप ऑफ बेस के लिए भी करते हैं। लेकिन आज हम जो देखेंगे वो नॉइज़ रिडक्शन के लिए देखेंगे। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम सबसे पहले जाएंगे गूगल में। देखो मैंने पहले ही खोल रखा है, लेकिन मैं फिर दोबारा आपके लिए एक बार खोल देता हूँ। गूगल में जाएंगे, ऑडासिटी, ये देखो इसको मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद डाउनलोड ऑडासिटी बोलेगा, उस पर क्लिक करना है जाके, ये क्लिक हो जाएगा। अब इसके अंदर ये बोल रहा है कि डाउनलोड फॉर विंडोज़, जो आपका कोई विंडोज़ है, तो मेरा विंडोज़ 64 बाइट है तो मैं ये वाला डाउनलोड किया हुआ है मैंने। अब डाउनलोड फॉर मैक, जो एप्पल, जिनके पास है एप्पल का लैपटॉप है 64 बाइट, उनके लिए ये वाला है। और डाउनलोड फॉर ये वाला उनके लिए कहते हैं लाइनक्स के लिए। ठीक है, तो इसको डाउनलोड अगर जब आप करेंगे तो करने के बाद फिर ये आपके डेस्कटॉप पे सेव हो जाएगा। सेव होने के बाद मैंने पहले ही कर रखा है कि मैंने बता रखा है, मैं सीधा ही ऑडासिटी को उठाऊंगा और ये मेरा ऑडासिटी अब स्टार्ट हो रहा है। इसमें ओके कर देना है। ओके करके देन इसके अंदर क्या करना है, अपने को फाइल लानी है। फाइल के लिए ऑडियो में जाएंगे। ऑडियो में हमारे पास फाइल होगी डेस्कटॉप पे अगर हम लें, ये नॉर्मल हम देख लेते हैं, चलो ठीक है, डेस्कटॉप से ना लें। अगर एक फ्लैश में अगर हम करें तो, हेलो दोस्तों, मेरा नाम सैम है और मैं एक यूट्यूबर हूँ। तो आप देखेंगे, हेलो, अब रुक जाएंगे इसमें, ये वीडियो यहाँ तक हो गई है। अब इसमें देखेंगे, अब हम स्टार्ट करते हैं, सुनते हैं। हेलो दोस्तों, अब ये सुर की आवाज़ जो पीछे से आ रही है, देखेंगे आप, मेरा नाम सुर की आवाज़ आ रही है। तो इसको हटाने के लिए हम क्या करेंगे, मेरा नाम पहले इसको रोक देंगे। रोकने के बाद इतना पोर्शन जो सुर का है वॉइस के बीच में, क्योंकि ये बैकग्राउंड म्यूजिक आ रहा है, तो इस करके इस सुर को हम हटाने के लिए, इस नॉइज़ को हटाने के लिए जो बैकग्राउंड में चल रहा है, इसको सिलेक्ट करेंगे और जाएंगे हम इफ़ेक्ट्स के अंदर। इफ़ेक्ट्स में जाते ही नॉइज़ रिडक्शन क्लिक करेंगे। देन उसके फिर दोबारा ऑल सेलेक्ट, डबल क्लिक करके, है ना, डबल क्लिक करेंगे। देन उसके बाद नॉइज़ रिडक्शन पर अगेन यहाँ पर क्लिक ना करके देख लेंगे 12 और 12.57 फ्रिक्वेंसी हो, देन रिड्यूस, ऐसे ही सेम सेटिंग रहने देंगे। उसके बाद ओके कर देंगे। अब देखेंगे तो आप लाइन जो है, जो लाइन देख रहे हैं आप, तो ये लाइन बहुत पतली हो गई है। तो पीछे के बैकग्राउंड म्यूज़िक जो है वो ख़त्म, बोल सकते हैं कि डाउन हो गई है एक तरीके से। अब हम अगर इसको दोबारा से सुने तो सुन सकते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम सैम है और मैं एक यूट्यूबर हूँ। तो आप देख रहे हैं हेलो दोस्तों कि पीछे का बैकग्राउंड म्यूज़िक कम हो गया है। अगर हम चाहते हैं कि नहीं, मेरे को तो और ज़्यादा अच्छा चाहिए, तो मैं जो करता हूँ वो मैं क्या करता हूँ, मैं करता हूँ ऐसे, इसको मैं एक जगह फिर दोबारा सेलेक्ट करूँगा, अगेन सेलेक्ट करके दोबारा से एक बार और अच्छा मुझे नॉइज़ चाहिए, तो देन इसके बाद मैं इसको और रिडक्स कर दूँगा। देन डबल क्लिक, फिर दोबारा इफ़ेक्ट्स में नॉइज़ रिडक्शन, सेम सेटिंग, देन ओके। अब आप देखेंगे बिल्कुल बंद। अब देखो आवाज़, देखो कितनी अच्छी आ रही है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम सैम है और मैं एक यूट्यूबर हूँ। तो आप देखेंगे, अब देखेंगे कि एकदम जो आवाज़ है आपकी एकदम से बिल्कुल क्लियर आ रही है। पीछे का जो आपका बैकग्राउंड म्यूज़िक है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है। देन इस फाइल को हम इसको यूज़ करना है। अब हमने इसको क्रिएट कर लिया। क्रिएट करने के बाद अगर हम इसको यूज़ करेंगे तो इसको एक्सपोर्ट करना होगा हमें। एक्सपोर्ट होगा MP3 में, क्योंकि यूट्यूब के साथ अटैच होगी MP3, जिसे नॉर्मली हम कन्वर्ट कर सकते हैं। MP3 में कन्वर्ट किया, देन इसका एक नाम रख दिया कि वॉइस। ओके, वॉइस रखा। देन उसके बाद सिलेक्ट, देन ओके। ओके, देन उसके बाद अगर हम इसको क्लोज कर देंगे, यहाँ लिख दीजिए नो। देन यहाँ पर आ गया आपका वॉइस। डेस्कटॉप पे सेव किया था मैंने। अब इसको सुनेंगे हम, देखो। हेलो दोस्तों, मेरा नाम सैम है
मैं एक यूट्यूबर हूँ। तो इस तरीके से देखा दोस्तों आपने कि हम किस प्रकार से और किस तरीके से हम ऑडासिटी को एक एज ए नॉइज़ बैकग्राउंड जो होता है उसको हटाने के लिए यूटिलाइज़ करते हैं ज़्यादातर यूट्यूबर। ज़्यादातर क्यों मैं बोलूँगा, बहुत ज़्यादा यूट्यूबर जो भी इसको ज़रूर करते हैं, जो कि प्रोफेशनल काम करते हैं, वो इसके साथ करते हैं। चलिए दोस्तों, आपका बहुत धन्यवाद। कोई एनी अदर इंक्वायरी के लिए